Hello students, today I will upload at least 10 different topics of cue cards. और वो भी जो students को final exam में पूछे जा रहे हैं. Students मुझे message कर रहे हैं इंस्टा पे, यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे कि ये वाले टॉपिक एग्जाम में आया, या फिर ये मेरा टॉपिक मेरे फ्रेंड को एग्जाम में पूछा गया, आप इस पर वीडियो बनाओ. तो मैं उसके ऊपर एटलीस्ट 10 टॉपिक्स कवर करूँगी आज. सो स्टे ट्यून्ड. सो फर्स्ट टॉपिक ऑफ द डे इज Talk about something you lost but found later. Vocab and idioms used in this cue card are red letter day. It means important day. Kith and kin means friends and relatives. Delicious, it means tasty. Scold means to speak angrily to someone because he or she has done something bad or wrong. मतलब डांटना किसी को, सिंपल वर्ड्स में बोले तो. फिफ्थ इज कॉस्ट एन आर्म एंड अ लेग, इट मीन्स वेरी एक्सपेंसिव. रिकॉल्ड मीन्स टू रिमेंबर. ग्लूमी, सैड विदाउट एनी होप. लास्ट इज रिलीव्ड, प्लीज बिकॉज योर फियर और वरी हैज बीन टेकन अवे. मतलब चिंता मुक्त, अभी टेंशन खत्म हो गई, चिंता मुक्त हो गए हम. Sample answer is, I usually be extra careful with my belongings while going outside because I know how hard my parents work in order to provide all the facilities. However, some situations are not in our hands and we can lose things, does not matter how much alert we are. Same thing happened with me when I lost my mobile phone. Last Sunday, I went to my cousin's birthday party with my family. It was red letter day for her, so she invited all her kith and kin. We all enjoyed a lot by playing different and entertaining games. After the cake cutting ceremony, when I was enjoying delicious cuisines, my mother told me to capture that precious moment in my mobile. I liked the idea and tried to take mobile from my jeans pocket. Suddenly, I realized that I was wearing a gown instead of jeans that day. Okay, boys can say there was no pocket in my outfit. Okay. I normally wear jeans on a daily basis and keep my mobile in its pocket. I had no idea where I might had kept my mobile. When my mother realized that I had lost my mobile, she started scolding me because it cost her an arm and leg to buy me that brand. After a few minutes, my mother recalled that I had my mobile while my cousin was cutting the cake as I was clicking her pictures. We went to that place straight away where we had cake cutting ceremony. Sadly, we found nothing there and I felt gloomy because of it. Suddenly, I remembered as I wanted to eat the cake comfortably, I sat on a chair after the ceremony. I searched that location and luckily found my mobile laying on the table, which was besides the same chair on which I sat for eating the cake. We were relieved after finding the lost item and continued enjoying the party. Okay, मैंने इसमें बताया है कि वैसे मैं हमेशा extra careful रहती हूँ अपनी चीज़ों के लिए, क्योंकि मुझे पता है मेरे parents ने काफ़ी hard work किया है ये सारी facilities provide करने के लिए, but कई बार situation हमारे हाथ में नहीं होती और हम चीज़ें गुम कर लेते हैं. डज नॉट मैटर हम कितने भी अलर्ट क्यों ना हों. सेम थिंग मेरे साथ हुई. शॉर्टकट में बताऊं तो मैं अपने कज़न की पार्टी में गई, वहाँ पे सारे लोग आए थे कितने किन, हमने काफ़ी इन्जॉय किया गेम्स खेल के. जब केक कट करने के बाद मैं डिलीशियस डिशेस को इन्जॉय करी थी तो मेरी मदर ने कहा कि ये इतना प्रीशियस मोमेंट है तो इसको कैप्चर करो मोबाइल में, मतलब पिक क्लिक करो. तो मैं जब मोबाइल निकालने के लिए अपने पॉकेट जीन की पॉकेट में हाथ डाला तो देखा मैं तो जीन्स पहनी नहीं हुई उस टाइम पे, मैं तो गाउन पहना है. और वैसे बॉयज बोल सकते हैं कि जो मैंने आउटफिट पहना था उसमें कोई पॉकेट नहीं थी, ऐसे बोल सकते हो लाइन. ओके, नॉर्मली मैं डेली बेसिस पे जीन्स पहनती हूँ और मेरे पॉकेट में मोबाइल रखती हूँ, बट उस टाइम पे मुझे कोई आइडिया नहीं था कि मैंने कहाँ रख दिया मोबाइल. जब मेरी मदर को पता चला कि मैंने मोबाइल गुम कर दिया, उन्होंने बहुत डांटा क्योंकि उन्होंने बहुत एक्सपेंसिव था, बहुत पैसे लगे थे उनके ये बाय करने में. कुछ मिनट के बाद मेरे मदर को याद आया कि जब मेरी कज़न केक कट कर रही थी तो मैं पिक्चर्स क्लिक कर रही थी, तो तब मेरे हाथ में मोबाइल था मेरा,
हम उसी वक्त वहाँ गए जहाँ पे हमने केक कट किया, मेरे कजन ने केक कट किया। सैडली वहाँ पे कुछ नहीं था और मैं सैड फील करना शुरू कर दिया, होपलेस सी, कि मोबाइल, पता नहीं मेरा मोबाइल कहाँ गया। सडनली मुझे याद आया कि मैं केक को अच्छे से कंफर्टेबली बैठ के खाना चाहती थी, इसलिए मैं एक चेयर पे बैठ गई थी। सेरेमनी के बाद मैंने उस लोकेशन में देखा तो लकीली मेरा मोबाइल उसी चेयर पे था, उस टेबल पे था जो उस चेयर के पास थी जहाँ मैं बैठी थी केक खाते खाने के लिए। हमने राहत की सांस ली, हमें मोबाइल मिल गया जब, और उसके बाद पार्टी इंजॉय करनी शुरू कर दी। ओके स्टूडेंट्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऐसे आप सारे क्यू कार्ड्स देखा करो, एक बार रात को सोने से पहले चैनल देख लिया करो कि कितनी वीडियोस अपलोड की हैं, बिकॉज नाउ डेज मैं काफ़ी, मतलब 5, 6, 7 वीडियोस डेली की अपलोड कर रही हूँ। आपको लेटेस्ट क्यू कार्ड मिल जाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, बाय बाय।